बिहार चुनाव में एनडीए में सीट बंटवारे को लेकर खींचतान जारी। जेडीयू नेताओं के साथ सीएम नीतीश करेंगे मंथन। चिराग पासवान ने भी बुलाई अहम बैठक। लखनऊ में बीएसपी की महारैली। पार्टी अध्यक्ष मायावती ने एसपी कांग्रेस पर साधा निशाना। सत्ता से हटने पर एसपी को याद आता है पीडीए। संविधान हाथ में लेकर की जाती है राजनीतिक नाटकबाजी। भारत और ब्रिटेन के रिश्तों में नई उड़ान। मुंबई में प्रधानमंत्री मोदी और ब्रिटिश पीएम स्टार्मर के बीच अहम मुलाकात। कई मुद्दों पर हुई चर्चा। मध्य प्रदेश में कफ सिरप से बच्चों की मौत मामले में एक्शन। कोल्ड ड्रिंक बनाने वाली कंपनी का मालिक रंगनाथन चेन्नई से गिरफ्तार। पुलिस कर रही है पूछताछ।